एक वॉइस है जो इस टाइम बहुत ज़्यादा वायरल चल रही है, टेक्नोलॉजिया। टेक्नोलॉजिया। तो भाई टेक्नोलॉजिया, मानता हूँ चलो हंसी मजाक लोग उड़ा रहे हैं, मगर यार इस वीडियो को देख के जो इन्होंने टेक्निक लगाई है ना, इन्होंने जो ये बर्तन काटा, पतीला सा काटा हुआ है, और इन्होंने जो डिग्गी का फ्लोर होता है ना वो गल गया, बिल्कुल मेजर कोजन के कारण वो गल गया, उसमें इस तरीके से इसको फिट किया है कि यार उसका कोई कहना नहीं। क्या यार, सलूट है बंदे को यार, जिस बंदे ने यार क्या मजा बांध दिया इसमें। एक तो अगर आप पत्ती से इसको बनाते, अगर शीट से बनाते तो आपको मोड़ना पड़ता, एक्यूरेट नहीं आती, ये बिल्कुल एक्यूरेट है। इसमें टायर भी लग जाएगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये देखो टायर फिट हो रहा है।